बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। आज हम बनाने वाले हैं गौर की फली और उसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए एक पाव हमने गौर की फली ली थी, 1 होल लहसुन, 3 टोमेटोज और 3 ग्रीन चिलीज ली थी। लहसुन पेस्ट के अंदर हाफ़ टेबल स्पून लाल पिसी मिर्च डालें, 1 टीस्पून नमक डालें, इसको वॉश कर लें और कट कर लें। मैंने इसको बॉईल नहीं किया था क्योंकि मुझे इसका टेस्ट नहीं करने के बाद इसका टेस्ट मुझे अच्छा नहीं लगता है। अगर आपको इसके अंदर हल्दी डालनी है तो आप डाल सकते हैं। अब एक पतीली के अंदर 4 टेबलस्पून ऑयल डालें और इसके गर्म होने के बाद यह जो हमने पेस्ट बनाया था लाल मिर्च वगैरह का वो डाल दें। अब इसके अंदर टोमेटोज डाल दें और गौर की फली भी डाल दें। अब इसको मिक्स कर लें। अब इसके अंदर हरी मिर्चें भी डाल दें। अब इसके बाद इसको पकने के लिए रख दें और उसको पकाते रहें। अब ये रेडी है। अब इसे सर्व करें। लाइक करें, शेयर, कमेंट एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माय चैनल and press the bell icon for more videos. Allah Hafiz.